ये रेसमेट का एस्ट्रल 150 ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर है। बेसिकली इसका जो बेसिक सेटअप सा है या बेसिक इंफॉर्मेशन हमने देख चुके हैं इससे पहले। इस वीडियो के एंड में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अब हम देखेंगे इसकी सेटिंग्स के बारे में। मशीन को हम ऐसे ही यहाँ ये ग्रीन कलर की स्विच को जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा मशीन यहाँ ऑन हो जाएगा। मशीन अभी देखेंगे जो हमारा ये फ्लो रेट बता रहा है, जो CMS2 किस प्रेशर के साथ हम वेंटिलेशन कर रहे हैं, और बाकी चीज़ें यहाँ आपको ये ग्राफ बताएगा। वेवफॉर्म्स जो हम परफॉर्म करें वेवफॉर्म्स है, ये मॉनिटरिंग में जो डाटा अभी मॉनिटर हो रहा है, जैसे प्रेशर, MB, रेस्पिरेशन, RSPB, FRSP, पीप, लीक, ये सारी चीज़ें यहाँ शो होंगी। ये ट्रेंड्स है, जो भी ट्रेंड्स आप देखना चाहते हैं वो सारी ट्रेंड्स, लीक का और MB का, मिनिमाइज्ड वॉल्यूम का, दोनों ट्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा ये जो हमने सेटिंग्स है वे जो हमने सेट कर रखा है पेशेंट को देने के लिए, सर्किट टाइप, लंच सर्किट, पेशेंट इंटरफेस, ट्रिगर टाइप, ये सेटिंग्स में हम देखेंगे जो कौन सा वेंटिलेशन मोड है, VT है, टाइडल वॉल्यूम, पीप, रेस्पिरेशन रेट, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। ये साई ब्रेथ हमने ऑफ़ कर रखा है, मैनुअल ब्रेथ ही हमने ऑफ़ कर रखा है। ये USB है, जब डाटा हम इसमें पेशेंट का डाटा ट्रांजिट करना चाहते हैं तो USB लगा के जैसे ही हम इसको सेव करेंगे तो पेशेंट डाटा हमारे USB में सेव हो जाएगा। अभी स्टेटस नो USB आ रहा है, चूँकि हमने इसमें भी USB कनेक्ट नहीं किया। ये डिवाइस का कॉन्फ़िगरेशन है जो बेसिक हम लोग चेक करते हैं, लैंग्वेज, ब्राइटनेस, बैकलाइट, वेंटिलेशन, LED, ये सारी चीज़ें हैं। ये ऑटो पावर ऑफ ऑन है, ऑफ़ है, ऑफ कर देंगे तो ऑफ हो जाएगा, ऑटो पावर ऑफ ऑन कर देंगे तो बहुत काफ़ी देर तक जब हम मशीन को छोड़ देंगे, उसको आइडियल पोजीशन में यूज़ नहीं करेंगे तो ये अपने आप बंद हो जाएगा। ये अलार्म्स का है, जो अलार्म्स कब आया था, कितना आया था, अलार्म 1, अलार्म 2, ये सारी अलार्म्स का जो हम लोग मैक्सिमम मिनिमम लेवल रखेंगे वो बढ़ता रहा है। VTI में, पटेला बॉल में मैक्सिमम 2500 ml पे अलार्म आएगा, मिनिमम 100 पे आएगा। ये सारी अलार्म्स का ये दे रखा है। डिस्कनेक्ट अलार्म एक्टिवेशन टाइम 9 सेकंड का है। डिस्कनेक्शन टोलरेंस 40%, 40% से जब भी लीकेज ज़्यादा होगा तब ये पेशेंट सर्किट डिस्प्ले, जैसे ही सर्किट हमारा पेशेंट से 40% से ज़्यादा लीक शो करने लगे, हमारा ये अलार्म आने लगे। अलार्म का वॉल्यूम है, आप इसको कम ज़्यादा या यहाँ से कर सकते हैं। 3 पे लॉक है। ये हम होम पे आ गए हैं। अब यहाँ देखेंगे जो भी सेटिंग्स हम लोगों ने अभी देखा है उसे हम चेंज नहीं कर पा रहे क्योंकि हमारा अभी मशीन लॉक पोजीशन में, लॉक मोड में है। जैसे ही इसको हम लॉन्ग प्रेस करेंगे हमारा मशीन अनलॉक होगा। तो लॉन्ग प्रेस के हमारा ये पॉपअप आ गया 20 मिनट, यानी डिवाइस विल एग्जिट क्लिनिकल मोड आफ्टर 20 मिनट में इनएक्टिविटी, यानी 20 मिनट की इनएक्टिविटी के बाद ये हमारा क्लिनिकल मोड से एग्जिट कर जाएगा। दूसरा वाला मोड था अनलिमिटेड है, यानी अनलिमिटेड टाइम तक इसको हम यूज़ करेंगे फिर भी ये क्लिनिकल मोड से एग्जिट नहीं करेगा, यानी उसको हमको फोर्सफुली या एग्जिट करना पड़ेगा क्लिनिकल मोड से। तो अभी हम जो है वो इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे और अनलिमिटेड टाइम के लिए अभी इंटर करेंगे। देखेंगे अब जो भी सेटिंग्स है उसे हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ प्रोग्राम में देख सकते हैं PI में हमने ये सेट किया, P2 कर देंगे, यानी P2 में भी यहाँ जाके ये सारी सेटिंग हमने चेंज कर सकते हैं, यानी हमने ये चीज़ें चेंज कर देंगे। इसे जैसे सेलेक्ट करेंगे P2 को, ये सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। ये प्रोग्राम्स हम ये फिट करेंगे वो इसके लिए। ये अपना सेटअप असिस्टेंट है। सेटअप असिस्टेंट स्टार्ट करेंगे तो ये हमारा जो कोई प्रोग्राम में सेटिंग्स है वो सारा डिफ़ॉल्ट पे कर देगा और हमारा सिस्टम चेक ऐप वो परफॉर्म कर देगा। ये सर्किट के लिए है, सर्किट कौन सा आप यूज करना चाह रहे हैं। सर्किट टाइप हम लोगों ने अभी सिंगल सर्किट नहीं यूज किया है, क्योंकि मैं सेटअप असिस्टेंट में वो चेंजेज कर दिए हैं तो ये सिंगल सर्किट पे आ गया है। यहाँ से जाके हमें डबल सर्किट पे क्लिक करके कंफर्म करना होगा। ये इन्वेसिव मोड में है, इन्वेसिव मोड में यूज करेंगे। इसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं जो सर्किट जो हमने जो चेंज कर लिया, ये सर्किट यहाँ से हम लोग ये चेंज कर लेंगे। पूरी फंक्शन हमें परफॉर्म करनी पड़ेगी। ये पूरी फंक्शन हम लोगों ने परफॉर्म कर लिया तो ये हमारा देख रहे होंगे आप सर्किट्स में आ गया, ये डबल सर्किट आ गया। ये लॉन्च सर्किट का रिजल्ट, ये लॉन्च सर्किट यानी आप इसका सिस्टम चेकअप कर रहे हैं। सिस्टम चेकअप हमने रिसेंटली किया है। अगर दोबारा आप करना चाहते हैं तो यहाँ से स्टार्ट प्रेस करेंगे, वो जो फंक्शन है उसको आपको परफॉर्म करना पड़ेगा। उसके बाद ये पेशेंट इंटरफेस है, यानी किस तरीके से पेशेंट को कनेक्ट किए हैं वेंटिलेटर से, वो मोड्स बताएगा। यानी अभी हमने इन्वेसिव किया है। अगर इसको चेंज करना चाहते हैं तो मास्क और माउथ पीस में भी कर सकते हैं। मास्क में हम लोग इसमें नॉन वेंटेड मास्क यूज कर सकते हैं, तो इसको नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर के तौर पे यूज करेंगे। अदरवाइज इन्वेसिव में हम लोग इंट्यूबेट करके भी पेशेंट को यूज कर सकते हैं। ये ट्रिगर टाइप हमने ट्रिगर टाइप रखा है, इसको आप फ्लो ट्रिगर टाइप भी रख सकते हैं। इसके अलावा ये जनरल वेंटिलेटर की सेटिंग है, जो मेन सेटिंग से हम लोग बोलते हैं, जो हम लोगों ने पहले बताया था। ये VT आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो VT पे प्रेस करेंगे, जैसे ही इसको चेंज करेंगे सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी।
इसके अलावा पीप का वॉल्यूम आप चेंज कर सकते हैं, देखेंगे ऑफ से लेके 20 के बीच में रख सकते हैं। VT जो 100 से लेके 250 के बीच में रख दीजिए। बाकी चीज़ें आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। जो आप यहाँ से चेंज करेंगे वो सारी चीज़ यहाँ से चेंज हो जाएगी। साइड ब्रेथ चेंज कर सकते हैं, मैनुअल ब्रेथ अगर रखना चाहते हैं तो वो भी चेंज करेंगे। उसके अलावा ये अपना वही ग्राफ वगैरह जो शो होगा, तो इसमें तो आप कुछ चेंज नहीं यहाँ से। बाकी चीज़ें चेंज, USB यहाँ से जो हमने बताया, अगर डाटा आप मान लीजिए सेव करना चाहते हैं USB कनेक्ट, तो यहाँ USB स्टिक में आ जाएगा, तो USB स्टिक ओके करके सेव कर देंगे। जो भी हमारा पेशेंट का डाटा रहेगा वो USB में सेव हो जाएगा। ये हमारा जनरल डिवाइस की सेटिंग है। ये डेट एंड टाइम हो गया, यूनिट क्या क्या रखना चाह रहे हैं आप, वो सारी यूनिट आप इसमें चेंज कर सकते हैं। पेशेंट का एक्सेस चेंज कर सकते हैं, रिमाइंडर चेंज कर सकते हैं। ये अपना अलार्म्स का है, जो कब क्या अलार्म्स आएगा वो सारी अलार्म्स का सेटिंग्स है। यहाँ वो चीज़ें जो हम यहाँ देख रहे थे, यहाँ के हम उसे चेंज कर सकते हैं। वो चीज़ें हम वहाँ से चेंज कर सकते हैं। कैंसिल, एक बात ध्यान रखेंगे, जो भी चेंजेस करेंगे उसे जब तक हम कंफर्म नहीं करेंगे वो होगा नहीं। अगर मैं इसे कैंसिल कर दूंगा, जो प्रीवियस चेंजेज है वही आ जाएगा। अदरवाइज हमें इसे पहले चेंज करने के साथ ही कंफर्म करना पड़ेगा, या अप्लाई के जैसे ही प्रेस करेंगे तभी अप्लाई होगा। अदरवाइज वो सेटिंग्स सेव नहीं होगी। हमने जो चेंजेस थी किया, लेकिन चेंजेस हमने सेव नहीं किया, इस कारण से वो चेंजेस सेव नहीं हो पाई। ये मशीन का इन्फॉर्मेशन है, अलार्म कब से आया था, इस सेटिंग का है, जो कब क्या किस सेटिंग का अलार्म आया था, सिस्टम्स के अलार्म्स का है। ये सारा डिलीट करने का है। अगर पेशेंट डाटा आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से पेशेंट का डाटा डिलीट कर सकते हैं। ये डिवाइस का सीरियल नंबर है, ये बैटरी की स्टेटस है, कितना % चार्ज है, उन चीज़ों का है। ये मेंटेनेंस का है, ये कुछ ऐसे यूज का है नहीं। बाकी आप यहाँ देखेंगे, जब भी हम वेंटिलेटर में यूज करेंगे वेंटिलेशन के लिए, यहाँ हमारा डाटा आएगा, VTE आएगा, MV आएगा और रेस्पिरेशन रेट आएगा, ये TI आएगा। ये सारी डाटा आप यहाँ देख सकते हैं। ये सारा डाटा हमारा यहाँ डिस्प्ले होगा। ये डाटा आप देख रहे हैं, ये प्रेशर डिनोट कर रहा है, जो कितना CMS2 का प्रेशर चल रहा है। सर्किट डिस्कनेक्शन है, चूँकि हमने एक्चुअल पेशेंट कभी यूज नहीं किया है, तो सर्किट डिस्कनेक्शन का अलार्म आ रहा है। तो जैसे ही हम यहाँ जाएंगे, यहाँ देख सकते हैं मॉनिटरिंग में जो हमारा क्या डाटा अभी चल रहा है। लो माइनट वॉल्यूम आ रहा है, वो जो भी माइनट वॉल्यूम या लो जो चीज़ें लो आएंगी वो आप रेड में देख रहे होंगे। बाकी जो ग्रीन में है वो अपने प्री डिटरमाइंड लेवल के बीच में है। MV रेड में आ रहा है, तो MV का अलार्म हमारा पॉपअप हो रहा है। ये आप ट्रेंड देख सकते हैं। ट्रेंड्स काफ़ी लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होता है, जैसे 18 अक्टूबर 28 अक्टूबर साथ इतने दिन चलेगा, उसके बीच का आप ये ट्रेंड्स देख सकते हैं। ये मॉनिटरिंग है। ये मॉनिटरिंग में सारा जो भी हम डाटा है वो उसमें न्यूमेरिकल फॉर्म में रहेगा। वेब फॉर्म में आप ये देख सकते हैं, प्रेशर और फ्लो का ग्राफ इसमें डिनोट होगा। यहाँ जो बेसिक चीज़ें हैं वो यहाँ दी रहती है, जैसे वॉल्यूम हमने कितना पेशेंट को अभी डिलीवर किया वो ml में, MV, रेस्पिरेशन रेट क्या चल रहा है अभी, वो ये सारी चीज़ें। यहाँ से हम स्टॉप वेंटिलेशन को जैसे ही प्रेस करेंगे, 3 सेकंड के लिए हमें होल्ड करना पड़ेगा वेंटिलेशन बंद करने के लिए। 3 सेकंड के लिए जैसे ही होल्ड करेंगे, फिर रिलीज करेंगे, फिर वही अलार्म आएगा जो टर्न ऑफ द ऑक्सीजन सप्लाई एंड स्टॉप वेंटिलेटिंग। मैंने ऑक्सीजन सप्लाई बंद कर दिया, वेंटिलेशन हो गया। यहाँ जैसे ही इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे, क्योंकि हमने अनलिमिटेड मोड में इंटर किया था, तो हमें इसे प्रेस करना पड़ेगा। फिर इसे बंद करने के लिए एग्जिट क्लिनिकल मोड कर देंगे। ये सारी सेटिंग्स जो है अब वो कोई चीज़ें हम लोग चेंज नहीं कर सकते। बेसिक ये है। फिर ऑफ़ करने के लिए वही बटन के एक बार हल्का सा प्रेस करेंगे तो हमारा पॉपअप आएगा। उस पॉपअप को जैसे ही कंफर्म करेंगे, हमारा मशीन स्विच ऑफ हो जाएगा। थैंक यू।